वहाँ ही नहीं, यहाँ भी, उधर ही नहीं, इधर भी, कहीं और ही नहीं, इस तरफ भी, ए भाई। अरे इधर आओ, देखो जरा यहाँ क्या हो रहा है। आओ आओ इधर देखो, जा कहाँ रहे? अरे क्या हुआ, ये क्या तमाशा कर रहे हो बीच राह पर? अरे देखिए ना भाई साहब, ये चिंटू कैसी जिद लिए बैठा है। कहता है कि गली गली सड़क सड़क जाकर झाड़ू लगाऊंगा, शहर को साफ करूंगा। हाय लुट गई मैं, बर्बाद हो गई, लुट गई मैं। अरे अब आप क्यों रोने लगी? मेरा बेटा मेरा लाल गलियों में झाड़ू लगाएगा। अरे काका, ओ काकी, मामा और मामी, कोई तो आगे कदम बढ़ाओ, जरा इस बालक को समझाओ। अरे समझाना क्या है, बच्चा ठीक ही तो कह रहा है। नहीं छोड़ोगे अगर तुम फेंकना कूड़ा करकट, तो बच्चों को ऐसे ही टालना पड़ेगा संकट। अरे वहाँ क्या हो रहा है, इतना शोर क्यों मच रहा है? अरे क्यों रो रही है चिंटू की माँ? हाय टूट गई कमर, आज तो गए काम से। अरे किस बेवकूफ, किस बददिमाग ने केले का छिलका रास्ते पर फेंका? ये तो थोड़ी देर पहले मम्मी ने ही फेंका था। अजी मैं क्या जानती थी कि आप भी फिसल जाओगे। अजी वाह, तकलीफ हो किसी अपने को तो जान अटकती सीने में, गैरों को दर्द होता हो तो मुश्किल ना हो खुद जीने में। वो कहते हैं ना, दूसरों के लिए जो खोदे है गड्ढा, खुद उसी में गिर जाता है। तारम पम पम मेरे सबके गम, अजी ऐसे काम किया करो, कभी इधर कभी उधर देखो, हर किधर कूड़ा न गिराया करो। तारम पम पम मेरे सबके गम, अजी ऐसे काम किया करो, कभी इधर कभी उधर देखो, हर किधर कूड़ा न गिराया करो। हाय मर गई मैं, आह बहुत खुजली हो रही है। अरे क्या हुआ, ये तेरे शरीर पर इतने दाने कैसे हो गए? क्या बताऊँ, मैं बाजार से आ रही थी, मंदिर वाली गली से, पता है ना उस रास्ते पर कितने सारे गड्ढे हैं। अरे हाँ, और कल की बारिश के बाद तो वहाँ सारा पानी भर गया है। बस यही तो दुखड़ा है, उसी रास्ते से आ रही थी, अचानक एक गाड़ी मुझ पर सारा कीचड़ उछाल गई, और उसी के साथ पानी पर घूमते मच्छर भी मुझसे आकर चिपट गए। देखो जरा क्या हाल हो गया। हाय राम, मैंने अपने पति से कहा भी था कि इसके बारे में MCT में अर्जी दो, आखिर ये सारी गंदगी बीमारियों का ही तो कारण है, पर सुनते कहाँ है। बात खूब पते की है, अपनी सुरक्षा खुद अपने हाथ, ठीक ठीक करना मांगो हक, तो नहीं मिलेगा दूजों को सबक। ठीक कहा, गलत के खिलाफ अर्जी लगाओ, अच्छे नागरिक का फर्ज निभाओ, साफ रखोगे अपना शहर तो दूर रहेगा हर कहर। जुबिडुबी जुबिडुबी पंपारा, जुबिडुबी परंपा, जुबिडुबी जुबिडुबी देखो तो मच्छरों ने निकाला दम, गलियों में गड्ढे हो रहे, गड्ढों में पानी भरा, पानी पर मच्छर घूम रहे, जो चूस रहे हैं खून। जुबिडुबी जुबिडुबी पंपारा, जुबिडुबी परंपा, जुबिडुबी जुबिडुबी देखो तो मच्छरों ने निकाला दम। चलो चलो निकलो यहाँ से, रोको उन्हें, कोई रोको उन्हें। किन्हें? अरे वहाँ दो लोग एक एक करके सारे पेड़ काट रहे हैं, रोको उन्हें। क्या पेड़ काट रहे हैं? इससे हमें क्या? नहीं रोकना होगा उन्हें। रुक जा बेटे, बेटे चिंटू रुक जाओ, रुक जाओ। क्यों बे? पेड़ काटना गलत है। कुछ गलत नहीं है, पेड़ नहीं काटेंगे तो मर ही जाएंगे। अरे पेड़ काटने से मर कैसे जाएंगे? अरे पेड़ की लकड़ी काट कर बेचेंगे तभी तो पैसा कमाएंगे, जीने के लिए पैसा ही तो जरूरी है। गलत, पैसा तो सिर्फ ऐश और आराम के लिए चाहिए, जीने के लिए तो सिर्फ रोटी और सांस जरूरी है, और वह दोनों चीजें पेड़ों से मिलती हैं। कहीं ऐसा ना हो कि सांस पेड़ काट जाए और हमारा शहर बिल्कुल वीराना नजर आए। मुझे तो डर है कि कहीं शहर इतना साफ ना हो जाए, यहाँ मकानों के अलावा कुछ बचे ही ना, ना तो कोई हरियाली हो ना जीवन, इसके लिए कुछ उपाय सोचना पड़ेगा। मिल गया मिल गया। क्या मिल गया? उपाय। मैं तो बस यही चाहता था कि मेरा शहर साफ हो, इसमें मेरा भी हाथ हो, लेकिन अब मैं समझ गया हूँ कि इसके लिए मुझे गलियों में झाड़ू लगाने की जरूरत नहीं, मैं घर घर जाकर। नहीं, अरे अब तू घरों में झाड़ू लगाएगा। नहीं मम्मी, मैं घरों में जाकर लोगों में जागरूकता पैदा करूँगा।
उन्हें बताऊंगा कि हमारे लिए शहर को साफ रखना कितना जरूरी है। मैं अपने साथ और लोगों को भी शामिल करूंगा और अपने शहर को और सुंदर बनाऊंगा। देखा, अगर हर बालक देश का यूं ही सोचे, साफ रहे खुद, शहर को भी साफ रखे, सुंदरता और स्वास्थ्य पाए हर ओर, तो देश छूट जाएगा तरक्की का छोर। देखो देखो क्या ही शहर है, गंदी लगते या बड़ा कोई रास्ते है आस पास से फेंक दिए हैं कीचड़ यहीं और रखे, जैसा हम ये शहर है वैसे ही जैसे हमारे काम, मिलकर कदम बढ़ाओ हाथ जरा बटाओ साफ इसे तुम बनाओ, चल चल चलो अपने शहर रंग दे, बम बम बोले मस्ती में डोले, बम बम बोले मस्ती में डोले, बम बम।